हमारे घर में आपका स्वागत है माँ लक्ष्मी। अपने कमल चरणों से हमारे आंगन को धन्य कीजिए माँ। सुख समृद्धि की वर्षा के साथ ज्ञान बुद्धि और विनम्रता का आशीर्वाद भी दीजिए। हे माँ लक्ष्मी, इस दिवाली जब चारों ओर दीपों की रोशनी फैले, तब आप भी अपने आशीर्वाद से हमारे जीवन को समृद्धि और वैभव से भर देना। धन के साथ संतोष और सफलता के साथ विनम्रता भी देना। माँ सरस्वती हमें ज्ञान और बुद्धि प्रदान करें और श्री गणेश हमारे हर कार्य में आने वाली बाधाओं को दूर करें, ताकि इस वर्ष हमारा हर सपना साकार हो सके। इस बार की दिवाली केवल दीपों से नहीं, बल्कि आप सबके आशीर्वाद से रोशन हो। हे माँ लक्ष्मी, इस दीपावली श्री गणेश और माँ सरस्वती के साथ आप जब घर पधारें तो हर घर में सिर्फ रोशनी ही नहीं, आपकी कृपा का उजाला भी भर जाए। घर का हर कोना सुख शांति और समृद्धि से महक जाए। जय माँ लक्ष्मी।